असलकुम सवाल और जवाब का सिलसिला अलहमदल अच्छा जा रहा है आप लोग दिलचस्पी ले रहे हैं इसमें और अलहमद काफ़ी सवाल जो है वो आपने बता दिए हैं एक बच्ची ने या बहन ने वो सवाल जिसमें मैंने पूछा था कि हर रसूल या नबी ने अपनी कौम को कौम कहकर बुलाया सिवा एक के ना तो उन्होंने जो जवाब दिया वो टेक्निकली सही है मगर असल चीज़ उसमें रह गई है उन्होंने कहा है कि हज़रत मूसा और हज़रत ईसी जो है उन्होंने अपनी कौम को या बनी इसराइल का है ना आ, मगर थोड़ी सी इसमें कमी है दोबारा तलाश कीजिए हज़रत मूसा ने गालिबा कभी अपनी कौम को याबन इसराइल नहीं कहा या कौम ही कहा है बाइस काला मूसा ने कौम ही हर जगह उन्होंने कौम ही कहा है हाँ हजरत ईसा ने अगर बनी इसराइल कहा तो उन्होंने कौम ही क्यों ना कहा इस जवाब के इस हिस्से का सवाल के इस हिस्से का भी जवाब दीजिए आप ना कि वो हज़रत ईसा ने सही है कहा बनी इसराइल मगर क्यों कहा था बनी इसराइल या कौम ही क्यों नहीं कहा दूसरी जो और ख़ूबसूरत बात है वो ये है कि जैसे हमने कहा था कि हज़रत सलाम कुरान ने कहा गर्मी में पैदा हुए तो उन बहन ने बताया कि जब अल्लाह ने कहा कि ए मरीम खजूर के तने को हिला तुझ पर नरम खजूरें गिर पड़ेंगी बिल्कुल यही जवाब है उसका मगर इसकी ख़ूबसूरती देखिए इस पर तदब्बर कीजिए कि अल्लाह सुबहाना व क्या कहना चाह रहे थे हज़रत बीबी मरियम को ना हज़रत को अल्लाह ने मौजज़े से पैदा किया उससे पहले मरीम को जो है अले अले को खाना देता रहा अल्लाह मगर अब जब हज़रत ईसा पैदा हो गए तो फरमाया कि अय मरीम अब तुझे खाने पीने का इंतज़ाम ख़ुद करना पड़ेगा अल्लाह पर हालांकि जब कहा कि दरख्त को हिला तो खजूर का दरख्त हिलने से हिल नहीं सकता बीबी मरियम ने सिर्फ़ हाथ लगाया होगा खजूरें गिर पड़ी होंगी मगर अल्लाह ने यह नुक़् बताया हमें कि इस ज़िंदगी में इस फिज़िकल वर्ल्ड में आपको खाना रोटी कम रोटी खाने के लिए आपको मेहनत मज़दूरी करनी पड़ेगी मौजूं के ज़रिए अब अल्लाह ताला आपको खाना नहीं खिलाएगा अब आपको मेहनत करनी है मज़दूरी करनी है आपके बीवी हैं आपके बच्चे हैं कमा कर खाना है अब आपको ना रसूलों तक ने भी मेहनत मज़दूरी करके अपनी अर्निंग जो है वो अर्न की है उन्होंने अपना रिजल्ट अर्न किया है मेरे और आपके लिए सोचने का मौका नहीं है तो ये हो गया सब बाकी अगर आपको जब आप देखने हैं तो उन दोनों दर्श में देख लीजिए ना अब इस दफ़ा के लिए जो है वो उन सवालों के लिए और तैयार हो जाइए आप तो पहला तो इसमें सवाल ये है कि अल्लाह ने एक जगह चरखा काटने वाले का भी ज़िक्र किया है अल्लाह अकबर जो भी बात कर रहा हूँ भाई आप ये ना कि ज़हीर भाई कैसे कैसे सवाल ला रहे हैं कुरान का सवाल है ये अल्लाह ने किस जगह चरखा क्या है, हो सकता है आज की नई नसर को मालूम ना हो पिछले ज़माने में जब औरतों के पास फारिग वक्त होता था एक हाथ से घुमाने की गोल गोल सी चीज़ होती थी और जो ये रुई है कपास है ये उनके हाथ में होती थी खालिज कपास उस चरखे को घुमाते रहते थे और वो धागा तैयार करती थी ना एक मोटा मोटा धागा होता था जिसे कपड़े वगैरह बनाते थे अल्लाह ने किस जगह चरखा काटने वातने का ज़िक्र किया दूसरी एक और जो इससे भी अल्हम्दुलिल्लाह क्या कहूँ खूबसूरत तरीन चीज़ है मैं कुर्बान जाऊँ अपने रब की जात से अभी तक इंसानों ने साइंसदानों ने ज़मीन पर तकरीबन दस लाख किस्म की जो मखलूक़ है उसको दरियाफ़त किया है उन्होंने कि ज़मीन पर क्या क्या चीज़ें है मौजूद हैं जैसे हम इंसान हैं, हैंवान हैं दरख्त हैं चरिंद हैं परिंद हैं कीड़े मकोड़े हैं तकरीबन कम से कम दस लाख किस्म की जो है ये ज़िंदगी मौजूद है इस पर अब अगर हम लिखने लगें तो अव्वल में तो लिख नहीं सकते कहाँ तक याद होगा मगर मैं कुर्बान जाऊँ अपने रब की ज़ात के कैसे तश्री कर दी उसने क़ुरान में इस बात की आप बताइए किस जगह वह मुकाम है जहाँ अल्लाह ने जो है वो तशरी कर दी इन सब पे। सब कुछ समेट दिया कौन सा कुरान कुरान में कौन सा मुक़ाम है वो जहाँ अल्लाह ताला ने सारी मखलूक अब तक तो इन्होंने दस लाख कहा है अगर दस करोड़ भी होंगी तो अल्लाह ने तशरी कर दी है उसकी किस जगह है वो मुक़ाम बताइए चरखे वाली का जिक्र और ये तमाम मखलूक के मतलब काउंटिंग का जिक्र ये किस जगह मौजूद है अब तक के लिए इतना ही काफ़ी है इन दोनों को देखिए और जवाब दीजिए इन शाह तला बहुत अच्छा सिलसिला है मुझे भी अच्छा लग रहा है तो अल्लाह खैर रखे इन पर गौर कीजिए जवाब दीजिए फिर हाजिर होते हैं असलकम वाला